मित्रों, मैं वैद्य रत्नम संदीप पटेल। एक पेशेंट बाबू भाई सूरत के भैंसतान से आया और मुझे बोला, डॉक्टर साहब मेरा हिचकी 2 साल से नहीं जा रहा है, आप कुछ दवाई या तो प्रयोग बताइए। बिलीव और नॉट, मानो या न मानो, ट्रेडिशनल आयुर्वेदा, मैंने उसको नारियल के छिलके के ऊपर हींग, उड़द, ब्लैक पेपर और यष्टि मधु साथ में थोड़ा सा सुवर्ण बंग डाल के धुआं लेने को बोला। उसकी हिचकी उससे ही बंद हो गई और साथ में मैंने घर के प्रयोग में अपने बिजोरा नींबू का रस 20 ml, 5 ग्राम सिंधाव और 5 ग्राम शहद, 5 ml शहद पीने के लिए बोला। मानो या ना मानो, उसकी हिचकी हिक्कप बंद हो गया। दूसरा पेशेंट रामजी भाई, उनको अस्मरी स्टोन, किडनी स्टोन का तकलीफ था। उनको मैंने कुछ नहीं दिया, अपनी दारूड़ी और शुद्ध स्फटिका का चूर्ण नारियल के पानी के साथ दिया। 7 दिन में पथरी निकल गई। बिलीव और नॉट, ट्रेडिशनल आयुर्वेदा। साथ में मैंने उसको वायवरना, जिसको अस्मरिग्न बोलते हैं, उसका कषाय जवखार के साथ लेने को बोला और शतावरी का मूल सीता शाकर का साथ दिया। उसकी स्टोन 7 डेज, किडनी स्टोन 7 डेज में निकल गई। बिलीव और नॉट बिलीव, ट्रेडिशनल आयुर्वेदा। मित्रों, आयुर्वेदा द ग्रेट। नमस्कार, धन्यवाद।